आज हम बनाएंगे गरम मसाले की चाय, जिसमें हम अदरक भी डालेंगे, तुलसी डालेंगे, चाय पत्ती, चीनी। ये हमने इसमें लिए सफेद इलायची, लौंग, काली मिर्च। ये हमने लिया 2 कप दूध, इसमें लिया 2 कप पानी। अब हम चाय को चूल्हे पे चढ़ाएंगे। अब इस बर्तन में हमने 2 कप पानी डाल देना है। डाल दिया। अब इसमें डालेंगे हम तुलसी, 1 टेबल स्पून चाय पत्ती, 3 टेबल स्पून शक्कर। अगर कोई ज्यादा मीठा पीता है तो उससे हम एक एक्स्ट्रा भी डाल सकते हैं। सफेद इलायची को हम थोड़ा सा कूट के डालेंगे। हम लौंग को ऐसे बिल्कुल चूरा करके डालेंगे। 1 लौंग हमने साबुत डाली है। 3 काली मिर्च, अदरक को हम घिस के डालेंगे इसमें ऐसे। अदरक को हम कूट के भी डाल सकते हैं, बट घिस के और सही रहेगा, तो हम घिस के डाल देंगे। अब इसको 5 मिनट तक हमने अदरक इसमें डाल दिया। अब इसको हम पकने देंगे जब तक इसमें उबाल ना आए। अब हमारी चाय में उबाल आ रहा है, इसको हम 2 मिनट फिर भी पकने देंगे। ताकि हमारी चाय एकदम सही से उबल जाए। अब 2 मिनट हमारे हो गए। इसमें हम 2 कप दूध डाल देंगे। इसको हम 5 मिनट तक ऐसे उबलने देंगे, ताकि हमारी चाय एकदम कड़क और अच्छी बने, ताकि इसमें सब चीज एकदम मिक्स हो जाए। तो हम गैस कम करके इसको उबलने देंगे। अब 2 मिनट हमारे हो गए। अब इसको हम गैस को बंद कर देंगे। अब इस चाय को हम एक कप में करेंगे। इस चाय को हम एक कप में कर देंगे। अब हमारी चाय एकदम रेडी हो गई, तो हम इस चाय को पी सकते हैं। और प्लीज अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। प्लीज प्लीज प्लीज।